कुछ लोग खांसी से खांस खांस के बुरा हाल होता है, कई तरह की दवाइयाँ खा लेते हैं पर खांसी जाने का नाम नहीं लेती। आज हम मुलैठी और काली मिर्च का प्रयोग कैसे करें कि खांसी सदा के लिए चली जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर लक्ष्मण सिंह आनंद और आप देख रहे हैं नेचुरल हेल्थ टिप्स। दोस्तों, आप वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कर रहे, कृपया करके वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि स्वास्थ्य से संबंधित जानकारियां आपको हर रोज मिलती रहें। अगर आपको नहीं जाने वाली खांसी से आप परेशान हैं तो मुलैठी आपकी बहुत मदद कर सकती है। मुलैठी एक ऐसा हर्ब है जिससे आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं और आपको किसी प्रकार के तामझाम या काढ़े आदि की बनाने की जरूरत नहीं है। मुलैठी एक सूखी लकड़ी की तरह दिखती है। असल में मुलैठी के पौधे के तने का प्रयोग औषधि के रूप में किया जाता है। जब आपको खांसी हो, बस इसे एक टुकड़े को मुंह में डाल लें और दांतों से हल्के से इसे दबाते हुए रस को चूसते रहें। इससे आपकी खांसी की समस्या में बहुत आराम मिलेगा। अगर आपकी खांसी सूखी है तो इसका सेवन शहद के साथ करें। इसके अलावा आप इसे गर्म पानी के 1 कप में भिगो दें। कुछ देर भिगोने के बाद मुलैठी को पानी से बाहर निकाल लें और कप को पानी को दोबारा से गर्म कर धीरे धीरे पिएं। आप इसे चाय में डालकर भी पी सकते हैं। आप इसे अदरक, तुलसी रस और शहद के साथ पीसकर बने एक पेस्ट की तरह भी सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम काली मिर्च के बारे में बात करते हैं।